We love our moms. But kabhi-kabhi, they are impossible. Hame daantne mein, rules banane mein, embarrass karne mein. So today, we're going to tell you 8 things we wish our moms would stop doing. Number 1, unka question bank endless hota hai. हाँ माँ मैं मिश्का के घर पे हाँ मैं 9 बजे तक आ जाऊंगी हाँ लंच खा लिया मम्मा हाँ मैं डिनर घर पे ही करूंगी नहीं मम्मा बॉयज नहीं है मम्मा हम पढ़ाई करें वीडियो चैट अभी नंबर 2 जब वो तुम्हें बाहर जाने से रोकने के लिए लेम बहाने बनाए बाहर बहुत सर्दी है बेटा तुम्हें कोल्ड हो जाएगा बाहर बहुत गर्मी है तुम्हें हीट स्ट्रोक आ जाएगा बाहर बहुत अंधेरा है इट्स नॉट सेफ तुम्हारे साथ लड़के जा रहे हैं Not allowed. सिर्फ अकेली लड़कियां जा रही हैं. No way. Number 3. Emotional blackmail. उनके पास tear bomb होता है. That's like the most dangerous weapon. Mom, कैसी लग रही हूँ? ये Christmas tree बनके कहाँ जा रही है? इतनी mean क्यों बन रही हूँ? मैं सौतेली हूँ क्या? Sorry, mom, sorry. Number 4. जब वो publicly bargain करती हैं. 100 रुपए की लॉकी सोने की बनी हुई है क्या ठीक है सुनो 50 में दे दो ठीक है ना तुम्हारी ना मेरी 75 फाइनल नंबर 5 जब वो आपके फ्रेंड्स के सामने बचपन की एम्बैरेसिंग स्टोरी सुनाए हाय गर्ल्स स्विमिंग करने जा रही हो यस मॉम पूल में जाने से पहले पानी मत पीना याद है बचपन में तुम पानी पी के पूल में सुसु कर देती थी नंबर 6 आई हेट इट जब वो आपके फ्रेंड्स के सामने आपके चाइल्डहुड पेट नेम से बुलाए चुल्लू चुल्लू बेटा बेटे तुम्हारे फ्रेंड्स आए हैं नंबर 7 वो बचपन से ही अपनी बेटी को आइडियल बहू बनने की ट्रेनिंग देना शुरू कर देती है अरे खाना बनाना तो सीख ले ससुराल में जाके क्या सास से बनवाएगी कुछ साफ सफाई सीख ले ससुराल में जाके ऐसे गंद पाएगी नंबर 8 जब वो खाली धमकियां देते हैं अब ना तुझे थप्पड़ पड़ने वाला है डैडी को आने दे रात को टांगे ना तोड़वा दी तो देख लेना जितने भी अनोइंग हमारे मॉम्स हो सकते हैं वी स्टिल लव आवर मॉम्स टू डेथ आफ्टर ऑल अ मॉम इज अ गर्ल्स फर्स्ट बेस्टी Watching us, give a thumbs up to this video and subscribe to our channel Clean and Clear India. Talk, tweet or comment about this webisode with your bestie using the hashtag ThingsMomsDo. So, tune into our channel for some more dough. And keep sending in the love.